हाय गर्मी, दौड़ते दौड़ते जान निकल रही है। ग्रेटर दैन किसान पसीने से भीगा हुआ धूप में दौड़ता है, इधर उधर हाथ पैर मारता है गर्मी से। स्पीच बलून कहीं तो ठंडी हवा भेज दे रे। किसान के लिए ये कबूतर कांधे पर फ्रिज उठा के चल रहा है धूल के रास्ते से। किसान फ्रिज के अंदर बैठ गया है और ठंडी का पूरा मजा ले रहा है। किसान का गर्मी से किसान का फ्रिज आग लग गया। किसान डर के मारे बाहर निकल गया। किसान का परेशान देख के किसान को पीठ में बैठाया कबूतर ने और हवा में उड़ने लगा। कबूतर उड़ते उड़ते बर्फ का समंदर के पास आया और किसान को बर्फ का समंदर में गिरा दिया। किसान बर्फ का समंदर में हंसते हंसते पूरा नहाने लगा। कबूतर अब रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।